हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है एबीसी टेक इंस्टीट्यूट में। जैसा कि आप देख सकते हैं, सेमी ऑटोमेटिक मशीन इसकी प्रॉपर्ली वायरिंग हो रही है। यहाँ पे स्टूडेंट कर रहे हैं अपने हाथों से। डायग्राम के साथ में डायग्राम दिखाना, यहाँ पे देख सकते हो आप। डायग्राम के थ्रू प्रॉपर तरीके से वायरिंग की जा रही है सेमी ऑटोमेटिक मशीन की, उत्तम नगर ईस्ट ब्रांच में। अगर आप भी कोर्स से रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर विज़िट कर सकते हैं उत्तम नगर ईस्ट ब्रांच में।